बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम वन क्लास, हाउ आर यू, होप यू आल आर वेल। ओके स्टूडेंट्स, आपने वीडियोस देखी जो मैंने कल अपलोड की थी? आपने देखी होंगी, उनमें मैंने आपको क्या सिखाया था? आई टोल्ड यू एंड आई टॉट यू अबाउट सब्ट्रैक्शन। ठीक है, सब्ट्रैक्शन का हमने क्लास में ऑलरेडी ये चीज़ें हम लोग कर चुके हैं, ये सिर्फ आपकी रिवीजन हो रही है। ठीक है, वंस अगेन हम लोग ये सारे कॉन्सेप्ट जो क्लास में हमने स्टडी किए थे हम दोबारा से रिवाइज कर रहे हैं। ठीक है, जो प्रीवियस मेरी वीडियोस हैं उसमें मैंने आपको क्या सिखाया था? सब्ट्रैक्शन ऑफ सिंगल डिजिट नंबर, सिंगल डिजिट नंबर, और वर्ड प्रॉब्लम में हमने टू डिजिट विद सिंगल डिजिट भी किया था। ठीक है, सिंगल डिजिट सब्ट्रैक्शन में मैंने आपको दोनों मेथड, वर्टिकल एंड हॉरिजॉन्टल मेथड दोनों सिखाए थे। ओके, नाउ लेट्स स्टार्ट आर टुडे लेसन विच इज़ अबाउट, वंस अगेन अबाउट सब्ट्रैक्शन, बट टुडे वी लर्न अबाउट सब्ट्रैक्शन ऑफ टेंस। ओके, सो हरी अप, get ready now, take out your maths book, take out your maths book countdown, okay, you know the name of your book, that is countdown, so open page number 74, okay, on page number 74, okay, you see the on page number 74 our topic is subtraction tens, okay. So you know very well about that, what are tens, okay. So here I will again revise for you. So the number starting from, again I will give you the concept of ones and tens, okay. The number starting from 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and 9, okay, these numbers are called ones, okay, we say these numbers are called ones, inko hum kya kahenge, these are called ones, okay, so the number which comes after the 9, what number come after the 9, kaun sa number aata hai 9 ke baad, yes, after 9 it is 10, now it is two digit number, okay, 10 is two digit number, this is one number, first number, and this is the second number, so this is 10, okay, so the number starting from 10 and up to 99, these are called tens, okay, the number, these are two digit number, okay, number starting from 10 and 10, 11, 12, 20, 30 and up to 99, okay, these are two digit number and these are called tens, okay, hum inko kya kahenge, these are called tens, inko hum kehte hain tens, single digit number up to 9, these are called ones, and the number which are start from the 10 and up to 99, these are called tens, theek hai, inme kitne digit hai, kitne number hai, two digit hai, theek hai, this is first digit and this is the second digit, theek hai, aur isme class maine aapko bataya tha, when we write two digit number, okay, when we write two digit number, or we, in other words, we can say tens, okay, so how we write, we will write like this, okay, for example I am writing any two digit number, okay, this is two digit number 50, this number is 50, it is two digit number, okay, so for write, to write this number, first we will mention O T, O for ones and T for tens, ठीक है, जब भी आपने लिखना है आपने mention करना है, ठीक है, ones के column में वो number लिखना है जो one है, ठीक है, जो single digit है, जो ones वाले number हैं, और tens में आपका वो number आएगा जो tens हैं, okay, so 50 is two digit number, okay, और इनको हम क्या कहते हैं, these are
टेंस. ठीक है, अब जो हम पेज कर रहे हैं, जिस पेज की आज हमने प्रैक्टिस करनी है, दिस इज सब्ट्रैक्शन ऑफ टेंस. ठीक है, आपको क्लास में मैंने टेंस की काउंटिंग भी करवाई है, टेंस की काउंटिंग भी हमने की है, काउंटिंग इन टेंस. चले अब स्टार्ट करते हैं कि टेंस क्या है. ओके, काउंटिंग इन टेंस. टेंस मीन दिस इज व्हेन वी काउंट इन टेन. टेंस 20, 30, 40, 50, up to 60, 70, 80, 90. These all are called टेंस. ठीक है, टेंस कैसे बनते हैं, कब टेंस बनते हैं. ठीक है, ये आपको मैंने सिखाया था. एक दफ़ा फिर से वंस अगेन मैं इसको रिपीट करती हूँ कि हम टेंस का क्या मतलब है. ठीक है, व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ टेंस. ओके, फॉर एग्जांपल इफ आई हैव, ओके वन से स्टार्ट करके मैं टेन का आपको कॉन्सेप्ट देती हूँ. ओके, आई हैव वन पेंसिल, वन कलर, टू, थ्री, फोर, फाइव, सिक्स, सेवन, एट, नाइन एंड टेन. ओके, ये हाउ मैनी कलर्स, दीज आर टेन कलर्स. ओके, व्हेन वी कंबाइन दीज टेन कलर्स. ठीक है, इफ आई कंबाइन दीज टेन कलर्स. ठीक है, व्हेन आई कंबाइन दिस, दीज आर टेन कलर्स. चले इसको हम इसका एक बंडल बनाते हैं. ठीक है, सो आई एम मेकिंग बंडल. सो दिस इज नाउ हाउ मैनी पेंसिल्स, दीज आर टेन पेंसिल्स. नाउ इट इज 110. ओके, व्हेन आई कंबाइन दीज टेन कलर, नाउ इट विल बिकम 110. ओके, सो 110 मीन 10 पेंसिल्स. ओके, 110 मीन 10 पेंसिल्स. ओके, इन बंडल ऑफ 110 हाउ मेनी पेंसिल्स आर, 10 पेंसिल्स. ओके, दिस इज 110. ओके, सो इफ आई हैव अनदर 10, ओके अगेन आई एम मेकिंग अनदर ग्रुप ऑफ 10. ओके, सो अगेन दिस इज 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and the last one is this is now 10. ठीक है, अब इसको भी हम कंबाइन करके एक और ग्रुप बनाएंगे and now it is now it is 210. ठीक है, ये हमारे पास कितने 10 बन गए, these are now 210. 110 mean 110 mean 10. ओके, टू टेंस मीन 20, थ्री टेंस मीन 30, फोर टेंस मीन 40, फाइव टेंस मीन 50, सिक्स टेंस मीन 60, सेवन टेंस मीन 70, एट टेंस मीन 80, नाइन टेंस मीन 90 एंड 100 मीन्स 10 टेंस. ओके, सो अंडरस्टैंड इफ यू से 10, इट्स मीन वी हैव 10 पेंसिल्स. ओके, नाउ मूव टू द बुक. ओके, ऑन योर बुक दीज ग्रुप्स आर गिवन. ओके, नाउ वी आर डूइंग सब्ट्रैक्शन ऑफ दीज टेंस. ठीक है, टेंस का तो सबको कॉन्सेप्ट समझ आ गया ना. अब ये देखें, ये जो आपकी बुक पे बने हुए हैं, दीज आर स्टैक्स ऑफ 10. ये बिल्कुल वैसे ही स्टैक्स बने हुए हैं, बंडल जैसे ये मैंने एक बनाया है. ठीक है, अब इसमें अगर आप देखें तो आपको क्लियर नज़र आ रहा है. ठीक है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. ये 10 को मिला के हमारे पास कितना क्या बनेगा, 110. ओके, सो हाउ मैनी 10 दीज आर. ठीक है, सो द फर्स्ट क्वेश्चन इज लेट्स काउंट. ये हमने स्टैक्स, दीज आर स्टैक्स ऑफ 10. ये सारे किसके स्टैक्स हैं, 10 के स्टैक्स हैं. ठीक है, अब हमने सब्ट्रैक्शन करनी है. फर्स्ट वी विल काउंट हाउ मैनी स्टैक्स दीज आर, और इनमें से कितने कट हुए हुए हैं. ओके, लेट्स काउंट. 10, 20, 30,
40, 50, 60, 70, 80. It's mean total are how many total how many total stacks? These are 80. Okay, so these are 80. Okay, so what you will write? 80. Okay, you will write 80. So we will also write here. So we are writing here. So how many? These are 80. These are 80. Up in 80 mein se, now tell me how many I will subtract. इसमें से कितने subtract करने हैं? ठीक है, अपनी book में से देखें और मुझे बताएं कि इसमें से हमने कितने subtract करने हैं. ठीक है, how many we have? 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. okay, 80. How many we will subtract? अब जिसके ऊपर ये red line है, it's mean कि इसमें से हमने इतने cut करने हैं. Let's count कि red line कितने पे है. It is 10, 20, 30, 40, 50. So it's mean you will subtract 50 from 80. Okay, 50 from 80. This representation is horizontal representation. Ye kaun si representation thi? This is horizontal representation. And we will also write the same question in vertical form. Okay, in vertical form we will write ones in below the ones. ठीक है, zero के बिल्कुल नीचे आपने zero लिखना है और eight के नीचे आपने five. okay, so these are ones and these are tens. okay, so now let's subtract. इसमें से हमने subtract करना है. subtraction में अभी देखें यहाँ पे तो आपको stacks नजर आ रहे हैं ना, आप easily आप देखें इनमें से जब five हमने cut कर दिए, it's mean 50. When we cut 50, then how many left? Let's count. How many left? 10, 20, 30. So it's mean your answer will be, what will be your answer? Your answer will be 30. Okay. अब इसी को अगर हम लोग इसको ना देखें तो हम यहाँ से भी तो subtract कर सकते हैं ना. When you subtract 0 from 0, you will get 0. And when you subtract 5 from 8, बिल्कुल उसी तरह जैसे आपको मैंने सिखाया था, आप डॉट्स भी यूज़ कर सकते हैं, आप 8 डॉट्स लगा के भी कर सकते हैं. 5, 6, 7, 8. इसमें से कितने कट करने हैं? हाउ मेनी वी विल कट? वी विल कट 5, 1, 2, 3, 4, 5. हाउ मेनी लेफ्ट? 3 आर लेफ्ट. ओके, सो इट्स मीन इफ वी हैव 8 स्टैक्स ऑफ 10, दैट इज इफ वी हैव 80 and we have to subtract how many tens? 5 tens of 50, then we get the answer which is 30. Okay, now next question. Okay, your next question is, okay, again see, how many, let's count how many stacks are there. 10 20 30 40 10 20 30 40 50 60 70 80 90. okay, so your question is total we how many tens are? 9 tens mean 90. So you will write 90 here. okay, ab dekhen kitne humne cut kiye hain, kitne humne subtract kiye hain. okay, this is 10 20 30 40. 4 stacks, 4 tens mean 40. okay, so it's mean we will subtract 40 from 90. This is horizontal representation and this is vertical representation. Okay, so let's subtract. So when we cut these 4, then how many are left? Okay, let's count. 10 20 30 40 50. It's mean when we subtract 40 from 90, then we will get the answer which is 50. Okay, so your answer will be 50. Okay, now the next question. Next question is, if we have 10 20 30 40
50. How many stacks? 1, 2, 3, 4, 5. 5 stacks of 10 mean 50. Okay? 5 stacks of 10 mean 50. Okay? If we have 50. Or isme se dekhiye, isme se to subtract kar diye na. It means we will subtract 50 from 50. Okay? So, how many stacks are left? Nothing. No one. Okay? So, you will get answer which is 0. Okay? So, your answer will be 0. Okay? Now, next one. In next one, let's count 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. How many we have? We have 7 stacks of 10. And 7 stacks of 10 mean 70. Okay? 7 stacks of 10 mean 70. Bilkul usi tarah jaise hum keh rahe the, 1 stack of 10 mean 10, 2 stacks of 10 mean 20, 3 stacks of 10 mean 30. Okay, now we have 7 stacks of 10. So, it will be 70. Okay. Okay, ab dekhe isme se humne kitne cut kiye hain. Kuch cut kiya hai? Koi bhi nahi kiya. It means we will subtract 0 from this 70. Aur agar hum 0 subtract kar rahe hain 70 mein se, तो क्या आंसर आएगा? आपको पता है हमने कुछ भी नहीं ले रहे, ठीक है? अगर आपके पास 70 रुपीस हैं और उसमें से आपने किसी को कोई रुपी नहीं दे रहे, ठीक है, तो आपके पास उतने ही रहेंगे ना. सो यू विल गेट द आंसर दैट इज 70. सो योर आंसर विल बी 70. ओके ओके, लास्ट वन. इन लास्ट वन लेट्स काउंट 10, 20, 30, 40, 50, 60. Okay, so your question is 60, and how many we will subtract? We will subtract 10, 20 and 30. Okay, let's count how many are left. 10, 20, 30. So your answer will be 30. Okay, class, understand how you subtract the these tens? So copies mein aapko last day humne last ya second last day pe humne काउंटिंग इन टेंस लिखी भी थी, ठीक है? इनके स्पेलिंग भी याद करने हैं. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 और 100 के, इन सब के आपने स्पेलिंग भी याद करने हैं, काउंटिंग इन टेंस, और वो भी करना है और इसकी प्रैक्टिस भी करनी है, ठीक है? बिल्कुल उसी तरह जैसे आपने देखे हैं ना, मैंने कलर्स से बंडल बनाए हैं, टेंस के बंडल बनाए हैं. आप टेंस के बंडल बना के ऐसे कलर से आप लोग बंडल बनाएंगे, बंडल बना के देखें ये इस तरह बना के, फिर आप यहाँ इसके साथ इजीली आप लोग सब्ट्रैक्शन सीख सकते हैं, ठीक है? इसी तरह देखें, बिल्कुल रबर बैंड से आपने इनको टाई करके आपने इनके स्टैक्स बनाने हैं, 10 के स्टैक्स बनाने हैं. और फिर आपको वंस का भी मैंने सिखाया था, ठीक है? वंस का भी जो नेक्स्ट वीडियो में बनाऊंगी उसमें आप हम लोग दोनों बंडल भी यूज़ करेंगे, स्टैक ऑफ 10 भी यूज़ करेंगे और वंस भी यूज़ करेंगे, ठीक है? उसको यूज़ करके हम लोग इसकी प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है? अब अच्छे से आपने इस पेज की प्रैक्टिस करनी है, द पेज नंबर 74. नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं 2 डिजिट नंबर की सब्ट्रैक्शन सिखाऊंगी विद टेंस एंड वंस. ओके, वन क्लास प्रैक्टिस करनी है, ठीक है? पढ़ना भी है, ऐसे नहीं कि सिर्फ वीडियो देख रहे हैं और वीडियो मस्त देखें, अच्छे से इसकी प्रैक्टिस करें. ओके, टेक केयर, वन क्लास, अल्लाह हाफिज़.